जनाब जनाब मैं हूं प्रोफेसर जेठानंद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आपने मेरे चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब करें। थैंक यू। आप सब लोगों के लिए मेरी बहुत ही नेक तमन्नाएं, बेस्ट विशेस, प्रेयर्स। गॉड ब्लेस यू ऑल। आज मैं जिस टॉपिक पर बात कर रहा हूं वो ये है कि भाई मुझे बचपन से लेकर जो है, जब से मुझे होश आया तो उस वक्त से लेकर आज दिन तक एरोप्लेन्स जो है मुझे बहुत ज़्यादा फैसिनेट करते हैं। वो चाहे एरोप्लेन हो, चाहे वो जो है वो अपना हेलीकॉप्टर हो, चाहे वो स्पेस शटल हो, चाहे वो रॉकेट हो या जो भी हो, मतलब एयर के हिसाब से जितनी भी चीज़ें जो हवा में ऊपर जाती हैं तो उसमें मेरा बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है। उसकी वजह ये है कि मैं जब छोटा बच्चा था तो हमारा जो गांव था डेंगान भुरगड़ी, जो कि तालका कोट गुलाम मोहम्मद में है और जो ज़िला मीरपुर ख़ास में है, मीरपुर ख़ास से तकरीबन 40 किलोमीटर दूर है। और अभी तो रोड जो है पक्के बन गए हैं, सड़कें पक्की बन गई हैं, तो आप अगर अपनी गाड़ी है तो आप आसानी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा 45 मिनट में आप वहाँ पर पहुँच सकते हैं। तो उस गांव में मेरा जन्म हुआ था। तो वो गांव जो है वो इंटरनेशनल रूट था जहाज़ों का, मतलब वहाँ से जो जहाज़ हैं एक मुल्क से दूसरे मुल्क जाने वाले वो वहाँ से गुज़रा करते थे। ख़ास तौर पर वो कराची से दिल्ली, कराची से बॉम्बे और कराची से जो है जितने भी इंटरनेशनल फ़्लाइट्स है कराची को, पाकिस्तान को जो ओवर फ्लाई करके जाते थे। ओवर फ्लाई से मुराद है जो उनको लैंड तो कहीं नहीं करना होता था पाकिस्तान में, लेकिन पाकिस्तान के ऊपर से गुज़र के जाती थी। तो वो चाहे वो फ़्लाइट फिर जो ईस्टर्न कंट्रीज़ हैं उनसे आ रही थी, भले इंडोनेशिया से आ रही हो, मलाइशिया से हो, सिंगापुर से हो, तो वो जिनको ये रूट सूट करता था वो पाकिस्तान के ऊपर से जब गुज़रते थे। तो आपको पता है जहाज़ों को जब भी उड़ रहे हों तो वो सीधी लाइन में नहीं उड़ते, बल्कि जैसे मिसाल के तौर पर मैं आपको देता हूँ कि जहाज़ अगर आजकल तो हालात हैं जंग की वजह से नहीं है, लेकिन पहले अगर कोई जहाज़ कराची से टोरंटो आ रहा है तो वो कराची से जब फ्लाई करेगा तो वो आगे ईरान जो है उसका शहर तेहरान जो है उसको अपने जहन में रखेगा। मतलब कराची से टेक ऑफ करेगा तो तेहरान की तरफ उसका डायरेक्शन होगा कि करीब तरीन जो एयरपोर्ट हो उसके। फिर तेहरान से जब टेक ऑफ करेगा तो वो टर्की का जो शहर है इस्तांबुल, वो उसके जहन में होगा। फिर इस्तांबुल से आगे जाएगा और यूरोप के अंदर एंटर होगा, इटली में, या अगर इंग्लैंड की तरफ सीधा जा रहा है तो लंदन उसके जहन में होगा। फिर आगे जाएगा तो ग्रीनलैंड जो है उसका कोई शहर उसके जहन में होगा, इंटरनेशनल एयरपोर्ट। फिर ग्रीनलैंड से आगे जब अटलांटिक ओशन को क्रॉस करके जाएगा तो जो है वो कनाडा का जो पहला सूबा आता है उसका जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है वो उसके जहन में होगा। तो इसी तरह वो डेगान के ऊपर से गुज़रते थे ताकि कराची जो है उनके जहन में होता था। तो बचपन से ही चूँकि जहाज़ों को देखता आया हूँ, जितना अरसा वहाँ मैं रहा था, जब तक मैं 12 साल का नहीं हुआ था। उसके बाद फिर जब कोट गुलाम अहमद में रहते थे, जिसे उस वक्त जैमसाबाद कहते थे, वहाँ मेरी बहन होती थी बड़े, उसके बाद जाता था तो वो आपको पता है जहाज़ जब ऊपर होता है ज़मीन से 10 किलोमीटर ऊपर, तो उस वक्त आप वो डेंगान के ऊपर से जा रहा है तो आपको फील होता है जैसे जैमसाबाद के ऊपर से जा रहा है, कोट गुलाम के ऊपर से। टंडो जान मोहम्मद में जब हम रहते हैं तो 17 साल, उस वक्त वहाँ वो जहाज़ वहाँ से नहीं नज़र आते थे, लेकिन फिर जब पिटारो में आए तो यहाँ से भी नज़र आते थे। लेकिन टोरंटो में आपको पता है जहाँ मेरा घर है तो उसकी बालकनी से आप जहाज़ जो है, टाइमिंग्स हैं ख़ास इनके टेक ऑफ करने के, लैंड करने के। तो कानून एक इन्होंने बनाया था यहाँ कनाडा में कि 11 बजे के बाद कोई जहाज़ जो है वो एयरपोर्ट पे लैंड नहीं करेगा, क्योंकि लोग सो चुके होते हैं। तो मैंने देखा मोस्टली तो नहीं करते हैं लैंडिंग या टेक ऑफ, लेकिन कभी कभी ऐसे हो जाता है कि कोई जहाज़ अगर पीछे से लेट हो गया हो तो उसको शायद ये अलाउ करते हैं। तो कभी कभी मैंने देखा है 11:20 पे, 11:25, 11:30 तक भी जहाज़ वहाँ से गुजर रहे होते हैं। थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग। और अगर ये मेरी बचपन की याद आपको अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच। आपके घर में जितने भी बड़े हैं, बुज़ुर्ग हैं, आपके माँ बाप हैं, तो आप खुश उनका बहुत ज़्यादा ख्याल रखा करें। लव यू, बाय।